क्या होता अगर आपकी लिखी हर कहानी हकीकत बन जाती? एक शापित टाइपराइटर और कहानियों के वो किरदार जो कल्पना से निकलकर सच बन जाते हैं। यह कहानी है रोहन की, एक लेखक जो एक शापित टाइपराइटर से जुड़े रहस्यमय और डरावने अनुभवों से गुजरता है। उसकी कल्पना की कहानियां में बदलने लगती हैं। क्या वह इस श्राप से बच पाएगा? क्या रोहन इस डरावनी गुत्थी को सुलझा पाएगा? या उसकी अपनी कहानी का अंत भी उसी टाइपराइटर के हाथों लिखा जाएगा? जानने के लिए देखें ये स्पाइन चिलिंग कहानी शापित टाइपराइटर की। रोहन एक संघर्षरत लेखक था। दिन रात मेहनत करने के बावजूद उसकी कहानियां न तो किसी प्रकाशक को पसंद आती, न ही पाठकों तक पहुंच पाती। उसकी हालत इतनी खराब हो चुकी थी कि उसके पास किराए तक के पैसे नहीं बचते। एक दिन उसने सोचा कि कुछ अलग करना चाहिए। जब रोहन सब कुछ हार मान चुका था, तभी उसकी जिंदगी में आया एक ऐसा टाइपराइटर जो कहानियां अधूरी नहीं छोड़ता था। लेकिन इसकी कीमत क्या थी, यह शायद रोहन को नहीं पता था। एक रविवार वह शहर के पुराने सामानों के बाजार में गया, जहां अनोखी चीजें बेची जाती थीं। वहां उसकी नजर एक प्राचीन टाइपराइटर पर पड़ी। वह टाइपराइटर काले रंग का था और उस पर सुनहरे अक्षरों में कुछ अजीब सा लिखा था। जब उसने दुकानदार से इसके बारे में पूछा, तो दुकानदार ने रहस्यमय मुस्कान के साथ कहा, यह कोई साधारण टाइपराइटर नहीं है। इसे जो भी इस्तेमाल करता है, उसकी कहानियां कभी अधूरी नहीं रहती। रोहन को यह सुनकर उत्सुकता हुई। उसने बिना ज्यादा सोचे समझे इसे खरीद लिया। रोहन के साथ चमत्कार की शुरुआत होने वाली थी जब रोहन टाइपराइटर लेकर घर पहुंचा। उसने इसे साफ किया और उसी रात अपनी नई कहानी लिखने बैठ गया। उसने सोचा कि पहले कहानी का खाका तैयार करेगा। लेकिन जैसे ही उसने शुरुआत की, टाइपराइटर अपने आप शब्द लिखने लगा। रोहन यह देखकर हैरान रह गया। वह रुक कर देखता रहा और टाइपराइटर ने पूरी कहानी लिख दी। यह कहानी इतनी शानदार थी कि उसने तुरंत इसे एक प्रकाशक को भेज दिया। क्या कोई मशीन इतनी ताकतवर हो सकती है कि वह किसी की किस्मत बदल दे? लेकिन रोहन को यही यकीन होने लगा था। लेकिन हर चमत्कार के पीछे छिपा होता है एक रहस्य। कुछ दिनों में वह कहानी प्रकाशित हो गई और उसे बहुत प्रशंसा मिली। रोहन का नाम धीरे धीरे मशहूर होने लगा। वह हर रात टाइपराइटर पर काम करता और हर बार नई और बेहतरीन कहानी सामने आती। डरावनी सच्चाई की एक रात रोहन ने एक डरावनी कहानी लिखनी शुरू की। यह कहानी एक आदमी की थी जो एक भूतिया जंगल में खो जाता है और वहां उसकी रहस्यमय मौत हो जाती है। जब उसने यह कहानी खत्म की और उसे भेजा, तो अगली सुबह अखबार में खबर आई कि उसी तरह का हादसा शहर के पास के जंगल में हुआ है। जब कल्पना और हकीकत के बीच की रेखा धुंधली हो जाए, तब क्या आप सच को पहचान पाएंगे? रोहन ने भी इसे महज इत्तेफाक समझा। लेकिन जब उसने अगली कहानी लिखी, जिसमें एक औरत की रहस्यमय तरीके से हत्या हो जाती है, तो वही घटना वास्तविक जीवन में भी हुई। अब रोहन को समझ में आने लगा था कि यह टाइपराइटर सिर्फ कहानियां नहीं लिख रहा, बल्कि उन कहानियों को सच में बदल रहा है। भय और अपराध बोध के कारण रोहन ने अब टाइपराइटर का इस्तेमाल बंद करने की कोशिश की। उसने इसे अपने कमरे के एक कोने में रख दिया और वहां ताला लगा दिया। लेकिन टाइपराइटर रात को खुद चालू हो जाता और अजीब अजीब आवाजें निकालता। एक रात रोहन ने हिम्मत जुटाकर कमरे में जाकर देखा, तो टाइपराइटर अपने आप चालू था और उस पर एक कहानी लिखी जा रही थी। जब आपकी खुद की रचना आपका सबसे बड़ा दुश्मन बन जाए, तो आप क्या करेंगे?
रोहन के पास अब ज्यादा समय नहीं था। कहानी में लिखा था, एक लेखक जिसने अपनी लिखी कहानियों से लोगों की जिंदगियों को खत्म कर दिया, उसका भी अंत उसके खुद के बनाए हुए किरदार करेंगे। रोहन का खून जम गया। अब उसे समझ में नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करे। उसने टाइपराइटर को फेंकने का फैसला किया, लेकिन जब उसने उसे उठाया तो टाइपराइटर में से एक गहरी डरावनी हंसी गूंज उठी। रोहन मन ही मन सोच रहा था कि यह टाइपराइटर मेरी जिंदगी बदल सकता है, लेकिन ये क्या कर रहा है। तब रोहन ने फैसला किया कि वह इस टाइपराइटर को जलाकर खत्म कर देगा। उसने इसे उठाकर अपने गार्डन में ले जाकर आग लगानी चाहिए। जैसे ही उसने माचिस जलाई, टाइपराइटर के अंदर से एक डरावनी आवाज आई, तुमने जो लिखा वो अब सच होगा। और टाइपराइटर ने अपने आप कहानी लिखनी शुरू कर दी। उसमें लिखा था, रोहन की मौत आग में नहीं बल्कि उसके अपने बनाए किरदारों के हाथों होगी। क्या रोहन अपने अंजाम से बच पाएगा या उसकी किस्मत पहले ही लिखी जा चुकी है? रोहन ने डर के मारे माचिस जमीन पर गिरा दी और भागने लगा। लेकिन जब वह अपने कमरे में पहुंचा तो उसने देखा कि उसकी कहानियों के भूतिया किरदार वहां खड़े हैं और सारे भूतिया किरदार बोल रहे थे, तुमने हमें बनाया है, अब तुम्हें इसकी सजा भुगतनी होगी। वो सारे किरदार जिससे उसने कभी कोई कहानी लिखी थी, वे सभी उसे घेरने लगे। रोहन चीखता रहा, माफी मांगता रहा, लेकिन उन किरदारों ने उसे नहीं छोड़ा। अगले दिन पुलिस को रोहन का शरीर उसी टाइपराइटर के पास मिला। उसकी उंगलियां अब भी टाइपराइटर पर थीं और वहां राइटर में लगे कागज पर कुछ लिखा हुआ था और वहां लिखा था कि कहानी का अंत हो चुका है।